अस्सलाम वालेकुम जी। वेखो पंजाब यूट्यूब चैनल ते जी आयां नूं आखने आ जिउंदे वास्ते रवो। एक नवें टोटके दे नाल हाज़र हाँ। अज दा टोटका है जी कि जेड़े भी बच्चों दे, चाहे वो बच्चे ने, चाहे वड्डे ने, जवान ने, फिर बुढ़े ने या बच्चियां ने, बच्चे ने, कोई भी है मर्दो खवातीन, उन्होंने वास्ते टोटका है जी। अगर रात को सुत्तियां पिया दंद पींदे ने, हाँ जी, ਉਹਦਾ आसान ਜਿਹਾ टोटका ਜਿਹਦੇ ਤੇ 1 रुपया ਤੁਹਾਡਾ ਖਰਚ नहीं होना ਤੇ घर च ਤੁਸੀਂ ਬਹਿ ਕੇ आसानी ना कर सकोगे 1-2 दिन च, बगैर कुछ खान पीन तो ते बगैर कोई पढ़न पढ़ान तो, बगैर किसी दिक्कत तो ਤੁਹਾਨੂੰ आराम आएगा इंशाल्लाह। देखना ठीक है। टोटके वाल जाने तो पहले गुजारिश है कि चैनल को सबसक्राइब कर लो अगर नवे हो तो वीडियो में भी लाइक करो जी। बहुत शुक्रिया। लो जी चाचा दसो हाँ वो की हाल है अगर जो बच्चे छोटे या वड्डे दंद पींदे ने रात को सुत्तियां पिया कड़े कड़े करते रहंदे ने बस। लो जी चाचे होर ये दसिया होर लोगों तो भी पूछया मैं जो पिंडा थावां असीं लोग करते रहे हुण नहीं, इस तो भी कई दहाइयां पहले जिहड़ा ना कि जदों असीं बच्चे हुंदे सां उदों जनाब वे की टूणा कीता जांदा सी कि जिहदे नाल ओह बच्चे दे दंद पींदे सन ना ओह आराम आ जांदा सी 2-4 दिनां दे अंदर अंदर ही। एक परिंदा हुंदा है जी लीली ललार, ठीक है, ਉਹਦੇ खंभ तुसीं लै के ना एक होए या 2 होए हैं जी, चाहे एक ही तुसीं लै लो खंभ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਜਵਾਨ ਉਹ ਦੰਦ ਪੀਂਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਆਵਾਜ਼ ਰਾਤ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਸੌਣਾ ਨਾ ਉਹਦੇ ਸਰਾਣੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਤੁਸੀਂ ਕੱਪੜੇ ਦੇ ਥੱਲੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਖੰਭ ਹੈ ਨਾ ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਰੱਖ ਦੇਣਾ। 2-4 दिन ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੱਖੋਗੇ ਨਾ ਤੇ ਵੇਖਣਾ ਕਿ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਕਰਮ ਕਰ ਦੇਗਾ। ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦੰਦ ਪੀਂਦਾ ਹੈ ਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹਨੂੰ ਅਫਾਕਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਆਰਾਮ ਆ ਜਾਏਗਾ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਸੇ ਜਾਨ ਛੁੱਟ ਜਾਏਗੀ ਉਹਦੀ। ठीक है। एक आसान जा एक नुस्खा एक टोना सी जिहड़ा पुराने जमाने च लोग करते सी ते रब सोना करम कर दिंदा सी, तुहाडे नाल शेयर कीता। उम्मीद है तुहानूं पसंद आए, अगे तुसीं भी सदका जारिया समझदे हो शेयर करो ताकि लोगों का फ़ायदा होए। ठीक है। तो दिओ इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखो, रब रखा।